बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। आज हम बना रहे हैं चिकन टिंडे का सालन। और उसके लिए मैंने 1 किलो टिंडे लिए और आधा किलो चिकन लिया। और इस मसाले में 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और 2 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी और मैंने टमाटर लिया बड़ा और 3 हरी मिर्चें और 2 ओनियन और ये थोड़ा सा धनिया। और अब इनके छिलके उतारते हैं। मैं एक एक करके इसके सारे छिलके इस तरह उतार लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह बड़े आसानी तरीके से ये छिलके उतर जाते हैं। इस तरह ये मैं छिलके उतार लूँगी इसके। ठीक है, इसको मैं छीलने के बाद आपसे मिलती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिंडे मैंने काट लिए, इसको मैंने छिलके उतारे और इसको अच्छे तरीके से 3 पानी में धो लिया और इसके बाद मैंने कटिंग कर दी। और ये टमाटर के छिलके उतार के मैंने कटिंग की, मिर्चों भी काट दी और प्याज भी काट दिए। और पतीली में मैंने वो ऑयल डाल दिया है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं सबसे पहले प्याज डालूँगी। आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक और डाल सकती हैं। जब तक भूनूंगी तब तक ये थोड़ा सा हल्का सा पिंक कलर आने लगा। ज़्यादा नहीं करूँगी, थोड़ा सा करूँगी। ये जितना मुझे चाहिए था उतना ये हो गया है। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँगी और इसके साथ मैं नमक डाल दूँगी। मैंने इसमें अभी चिकन को फ्राई करना है। लहसुन और अदरक भुन चुका है। अब इसमें चिकन में डाल दूँगी। इसको अच्छे तरीके से आप भूनेंगे। इसको अच्छे तरीके से लहसुन और अदरक के पेस्ट में अच्छे तरीके से भून लेना है। और मैंने नमक भी डाल दिया था ताकि चिकन के अंदर टिकर नमक चला जाए। और उसके बाद मैं डालूँगी टमाटर, हरी मिर्च, अल्हम्दुलिल्लाह टमाटर अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं डालूँगी नमक, नमक तो पहले मैं डाल दिया था। ये रेड मिर्च और हल्दी
के इसको अच्छे तरीके से भूनूंगी। इसमें इसको मैं पानी लगा के नहीं भूनना। इसमें मैं 1 चमची दही डाल दूँगी, 1 चम्मच दही का। अभी इसको अच्छे तरीके से भूनती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह नमक मिर्चें सॉरी हल्दी और मिर्चें अच्छी तरीके से भुन चुकी है। अब मैं इसमें टिंडे डालती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं इसको अच्छे तरीके से हिला के ऊपर इसका ढकना दे देती हूँ ताकि ये अपनी स्टीम में पके। अच्छे तरीके से भुन जाएंगे तो फिर मैं देखूँगी, अगर अच्छे तरीके से ना पके तो फिर मैं थोड़ा सा पानी लगा दूँगी। अभी मैंने बिल्कुल हल्की आंच कर दी है, ऊपर ढकना दे दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब चेक करते हैं। इन्होंने पानी छोड़ दिया है और ये अपने पानी में खुश्क होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिंडों ने अपना ही पानी छोड़ दिया। इसमें पानी डाल अभी ये कच्चे हैं, पक्के नहीं हैं। इसमें मैं 1/2 कप डालूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए देखते हैं कहाँ तक पहुँची हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिंडे अभी भी कच्चे हैं। अभी मैं इसको 5-10 मिनट और हल्की आंच पे रखूँगी, फिर देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह ये टिंडे पक चुके हैं। अब इसमें मैं मसाला डालती हूँ, ज़ीरा और पिसा हुआ मसाला। इनको मिक्स करते हैं। उतनी देर में धनिया को काट लेती हूँ। अभी मैं इसमें धनिया डालती हूँ। थोड़ा सा रखना था, चल इतना सा रख लिया, ठीक है। इसको हल करते हैं और मैं इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन और टिंडे बन के तैयार हो गए। तो
आप अगर आपको पसंद मेरी रेसिपी आपको कोई पसंद आती हैं, आप उसको सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके मुझे बताएं। और आप इसको अपनी फैमिली मेम्बर के साथ और अपनी फ्रेंड के साथ इसको शेयर करें। और सब्सक्राइब के साथ एक बेल का निशान है उसको भी पुश करिए, ताकि उसको पुश करने से आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाएगी जो मैं नई नई वीडियो डालूँगी। और इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। फ़ी ईमानुल्लाह।